तो देखिए एक रिपेयर के लिए मेरे पास दीवाल वॉच आया हुआ है, तो चलिए आज इसी को रिपेयर कर कर दिखाते हैं। तो इसमें प्रॉब्लम है कि चल नहीं रहा है, तो चलिए इसी को रिपेयर करते हैं। तो आप लोग भी घर पर वॉच रिपेयर करना चाहते हैं तो मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो चलिए अब रिपेयर करने के लिए सबसे पहले फटाफट से इसका स्क्रू खोल लेते हैं, और ऐसा ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक भी कर दीजिएगा। तो इस वॉच में ऑटोमेटिक प्रॉब्लम आ गया, क्योंकि चलते चलते ऑटोमेटिक रुक गया था, उसके बाद में न्यू बैटरी डालने पर भी नहीं चल रहा था। तो चलिए भाई लोग पहले मल्टीमीटर से इसको चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं मल्टीमीटर से चेक करने सही बतला रहा है, फिर भी नहीं चल रहा है। तो चलिए पहले इसको हम खोल कर देखते हैं। तो देख सकते हैं आप लोग फाइनली खुल चुका है। तो चलिए पार्ट 1 में इतना ही, पार्ट 2 में आप लोग को पूरा रिपेयर कर कर हम दिखाएंगे। तो पार्ट 2 देखने के लिए आप लोग प्लीज कमेंट कीजिए।